ने बताया कि इनका बच्चा है, उसकी बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, एलर्जी बहुत ज़्यादा है। इसके लिए सबसे उम्दा चीज़ जो है वो ये है कि लहू का सपिस्ता जो है उसका इस्तेमाल किया जाए, और इसी तरीके से शरबत सदर, ये बड़ी उम्दा चीज़ है। इसमें अगर शरबत सदर के साथ शरबत इजाज़ का भी इस्तेमाल किया जाए, लहू का सपिस्ता का इस्तेमाल किया जाए मुसलसल 3 से 4 हफ्ते तक, और इसके बाद बनफ्शा ले लें, गुले बनफ्शा और बर्ग बनफ्शा दोनों जो है आप मंगवा लें बाज़ार से 100-100 ग्राम, और तकरीबन 5-5 ग्राम यानी कि थोड़ा थोड़ा सा लेके इस गिलास पानी में इन दोनों को बनफ्शा का जोशंदा पिलाइए। ये बेहतरीन जो है वो जोशंदा है और ये काफ़ी बेहतरी लाता है। इसका इस्तेमाल कीजिए। आजकल बेर आ गए हैं, क्योंकि उन्नाप छोटा बेर होता है और वो सूखा हुआ होता है, लेकिन बेर का मौसम जब आ जाए तो बेर को खाने से भी एलर्जी और दूसरे मामलात जो हैं खांसी नज़ले के वो बेहतर होते हैं।